नेचुरल टॉक जी के अमेजिंग ज्ञान चैनल में आपका स्वागत है। स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपको इस वीडियो में एनिमल्स एंड बर्ड्स के कुछ जीके क्वेश्चंस बताऊंगी जो आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग लगने वाला है। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए और कमेंट करके मुझे आंसर बताइए। 20 क्वेश्चंस हैं। 20 क्वेश्चंस मैं आपको बताऊंगी। 2 क्वेश्चंस मैंने छोड़ दिए हैं। 2 क्वेश्चंस के आपको आंसर खुद से मुझे बताना है और कमेंट करके बताना है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन इज विच इज़ द लार्जेस्ट लिविंग बर्ड ऑन द अर्थ? अर्थ पे रहने वाली सबसे लार्जेस्ट बर्ड कौन सी है? आंसर है बी, ऑस्ट्रिच। Second question is for how many years have the dinosaur been extinct? यानी कितने सालों तक डायनासोर विलुप्त हो गए? ऑप्शन इसका बी हो जाएगा, about 65 million years. Next is Draven finches refers to a group of Draven finches कौन से ग्रुप से रेफर करता है? बर्ड से, फिश से, लिजार्ड या फिर एम्फीबियंस? ये होगा ऑप्शन सी, birds. Next is which amongst the following is the largest mammals? इसमें कौन सा जो सबसे बड़ा मैमल है? एलिफेंट, व्हेल, डायनासोर, राइनोसेरस? ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, व्हेल। Which part become modified as the tusk of elephant? ये 3 ऑप्शन दिए हुए हैं। इसमें से एलिफेंट का टस्क कौन से पार्ट्स को हम कहते हैं? कैनन, प्रीमोलर या सेकंड इंसिसर? किसको कहते हैं? ऑप्शन इसका सी हो जाएगा, सेकंड इंसिसर। विच ऑफ द फॉलोइंग आर वार्म ब्लडेड एनिमल? वार्म ब्लडेड एनिमल हम किसको कहते हैं? वेल को, वेल शार्क को, एलेटेस को या ड्रैको को? ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, वेल। नेक्स्ट इज साइरेनिक्स इज द वॉइस बॉक्स इन? साइरेनिक्स किसके वॉइस बॉक्स में आता है जिसे बोलने पे कौन से जानवर ऐसा बोल सकता है? बर्ड। ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच फिनोमेनन डू बैट्स और डॉल्फिन यूज टू फाइंड प्रे, प्रीडेटर और एब्स्कलस? ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा, इको लोकेशन। नेक्स्ट इज विच ऑफ द फॉलोइंग इज द स्मॉलेस्ट बर्ड? सबसे छोटी चिड़िया कौन सी है? ह्यूमिंग बर्ड। ऑप्शन सी। विच ऑफ द फॉलोइंग इज द नेशनल एक्वाटिक एनिमल ऑफ इंडिया? क्वेश्चन नंबर 10 है कि एक्वाटिक एनिमल इंडिया का कौन सा है? डॉल्फिन को हम एक्वाटिक, नेशनल एक्वाटिक एनिमल कहते हैं, डॉल्फिन। अमॉन्ग ऑफ फॉलोइंग एनिमल्स द फिगर ऑफ विच आर फाउंड इन द स्टेट एम्बलम ऑफ इंडिया? स्टेट एम्बलम ऑफ इंडिया के फिगर में इन 4 ऑप्शन में से कौन सा आपको शो होता है, कौन सा दिखाई देता है? हॉर्स एंड बुल। ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज एशियाटिक वाइल्ड एस इज नेचुरली फाउंड इन? एशियाटिक वाइल्ड एस मीन्स होता है गधा, वो कहाँ पाया जाता है? ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, रन ऑफ कच्छ, कच्छ में। पश्मीना शॉल इज मेड फ्रॉम द हेयर ऑफ? पश्मीना शॉल 4 ऑप्शन में से किसके बालों से बनाया जाता है? शिप, गोट, रैबिट या फिर याक? गोट के बालों से पश्मीना शॉल बनाया जाता है। विच ऑफ द फॉलोइंग बर्ड्स इज द स्टेट बर्ड ऑफ 3 इंडियन स्टेट्स? 3 इंडियन स्टेट्स में बर्ड्स इन द स्टेट बर्ड ऑफ 3 इंडियन स्टेट्स कौन सी है? जो 3 इंडियन स्टेट्स में इस बर्ड्स को इंडियन रोलर बोला जाता है, ब्लू जे, इसे इंडियन रोलर भी बोलते हैं। ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट इज व्हाट वाज द नेम ऑफ द फर्स्ट क्लोन्ड शिप? फर्स्ट क्लोन्ड शिप का नाम क्या है? ऑप्शन बी,